ये जानना जरूरी है कि तुर्की में बच्चा या नाबालिग का मतलब 18 साल से कम उम्र का कोई भी फर्द है अगर आप एक बच्चा हैं जो आपकी वालदा वालिद या किसी और बाल रिश्तेदार के बगैर तुर्की पहुंचे हैं या अगर आप तुर्की आने के बाद इनसे मुनखता कर लेते हैं तो आपको तनह बच्चा या तनहा नाबालिग कहा जा सकता है तुर्की में तहफुज तक रसाई हासिल करने के ख्वाहिशमंद तनह नाबालिगों को ऐसे पुलिस अफसरान से मिलना चाहिए जो बच्चों के साथ काम करने की तरबियत याफ्ता हो अफसरान आपकी उम्र की जांच करते हैं और आया आप खानदान या किसी और कानूनी सरपरस्त के साथ रह रहे हैं या नहीं सबसे पहले अफसरान आपके खानदान के मुकाम के बारे में सवाल पूछेंगे और आप इनसे कैसे और कब अलग हुए थे आपके पास मौजूद किसी भी दस्तावेजा का जायजा लेते वक्त पुलिस अफसरान आपकी उम्र की जांच करने की भी कोशिश करेंगे इसका मतलब है पैदा का सर्टिफिकेट पासपोर्ट या कोई भी दस्तावेज को, को अपने साथ तुर्की लाने के नहीं थे तब भी दस्तावेज की तस्वीर हासिल करना मददगार साबित होता है अगर मुमकिन हो अगर आपके पास कोई शनाखती दस्तावेज नहीं है जिसमें आपकी उम्र जाहिर हो या अगर हुकाम को लगता है की आपकी उम्र मुमकिन तौर पर अठारह साल या इससे ज्यादा है तो वो उम्र की मुहाजबा करेंगे उम्र की तशीस एक तिब्बी मुआइना है जो अस्पताल में काम करने वाले डॉक्टर के जरिए दिया जाता है ऐसा करने का सबसे आम तरीका यह है कि आप अपनी कलाई की हड्डी की नशोनुमा को देखें जैसा कि एक्सरे पर दिखाया जाता है मोयना इस तरीके से किया जाता है जो आपके लिए जिसमानी या नफसानी तौर पर तकलीफ देह या नुकसानदेह ना हो एक पुलिस अफसर और अगर जरूरत हो तो एक तर्जुमान इन तमाम तरीकेकार के दौरान आपके साथ होगा बाज उम्र की तशीस से आपको मिलने वाले नतज गलत हो सकते हैं उम्र की तशीस के नतज को चैलेंज करना मुमकिन है इस सूरत में आपका मुतबाद किसी और तबी मरकज पर मुकम्मल हो सकता है जो उम्र की तशखीस में महारत रखता हो इस किस्म के केस में वकील की मदद लेना जरूरी है रेफ्यूजी राइटर की आपको इन तरीकेकार के बारे में मशवरा दे सकता है और अपील के अमल में आपकी मदद कर सकता है याद रखें कि शनाख्ती अमल के तमाम मराहल बिला मुआवजा है आपको किसी भी चीज की अदायगी नहीं करनी पड़ेगी आर आर टी उम्र की शनाख्त के मराहल और पना गाह के तय के साथ साथ तनहा नाबालिगों की मदद करता है बशमूल इन तमाम कार्रवाई में इनके साथ शामिल होना है रेफ्यूजी राइट सबक नाबालिगों के लिए इजाफी खदम भी पेश करता है अगर आप तनहा नाबालिग या सबक नाबालिग हैं तो आप RRT की मकसूस से कर सकते हैं, जो दस से शाम फ्रांसीसी अरबी फारसी और दरी जबानों में रसाई मुमकिन है ये वीडियो मुकम्मल तौर पर मालूमती मकासद के लिए है जिसे गैर मुनाफा बख्श रेफ्यूजी सॉलिडिटी नेटवर्क ने रेफ्यूजी राइट्स टर्की के अश्राक से तैयार की गई है